أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم فقال تعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين صدق الله العظيم محترم دوست اور بزرگو اللہ جل جلالہ وامن والہ نے حضور علیہ الصلات والسلام کو خاتم النبیین بنا کر بھیجا آپ کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئیں گے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین قیامت تک دنیا کا نظام چلتا رہے گا جو موجود لوگ ہیں وہ دنیا سے جائیں گے نئے لوگ دنیا میں آئیں گے زندگی گزارنے کا اب وہی طریقہ باقی رہے گا جس کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اس طریقے کی اس دین کی اشاعت کے لیے اور اس کو انسانیت تک پہنچانے کے لیے اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کی ختم نبوت کے صدقے میں ذمہ داری اس امت کو عطا فرمائی. خوش قسمت ہیں سعادت مند ہیں وہ بندے جو اس ذمہ داری کو سمجھتے ہیں اور اس کو پورا کرنے کے لیے اپنی جان مال اور اللہ کی دی ہوئی دیگر نعمتوں کا استعمال کرتے ہیں. یہ بڑا شرف ہے, بڑی سعادت ہے. یہ شرف اللہ ہی نے عطا فرمایا اور اس راستے پر اسی نے چلایا ہے, تو اس پر ہم اس کے شکر گزار ہیں. اللہ پاک کی ان مہربانیوں پر ہم اس کے شکر گزار ہیں. اسی نے یہ سمجھ عطا فرمائی اور اسی نے ہم کو اس کی توفیق عطا فرمائی, اور یہ توفیق بلا استحقاق عطا فرمائی. ہمارا کوئی ذاتی حق نہیں تھا, یہ اس کی کرم فرمائی ہے, اس کی مہربانیوں میں سے ایک مہربانی ہے. بڑا مہربان ہے, اس میں سے ہمارے اوپر ایک مہربانی یہ بھی ہے کہ اس نے توفیق عطا فرما دی اور اس راستے پر چلا دیا. ہمارے ذمے ہیں کہ ہم شکر گزار بنتے ہوئے اپنی توانائیوں کو اس پر ہم لگاویں, خوشی سے, بشاشت سے, رغبت سے, شوق سے, پوری ہمت سے. ایک تو بوجھ کے ساتھ ہیں, عدم رغبت کے ساتھ ہیں, یا ماحول ہم کو چلا رہا ہے. ماحول چلا رہا ہے. اگر ماحول بن گیا, کوئی جماعت ایسی مضبوط آ گئی تو ہمارے 8-10 گھنٹے لگ گئے, خوب ملاقاتیں کر لی. کوئی اچھا ترغیب دینے والا آ گیا جس نے ہم کو آمادہ کر لیا, تو ہم 4 مہینے کے لیے تیار ہو گئے. اور اگر وہ ماحول نہ بنا اور کوئی ایسی مضبوط ترغیب دینے والا نہ ملا, تو 2 سال 3 سال 4 سال گزر جائے. ایک آدمی اپنی ذاتی رغبت, اپنا اندر کا شوق,
अंदर का एक वलवला। एक आयत सहाबा में एक बाप हजरत शेख ने सहाबा के दीनी शौक ज़ौक और उनका वलवला उस पर बांधा है कि इनका कैसा शौक था अंदर। वो जाती ताकत अंदर की, वही असल ताकत है जो आदमी को चलाती है। और वो ताकत एहतिसाब से पैदा होती है, एहतिसाब अमल से, कि जितना अपने काम पर बसीरत और यकीन है तो उतना ही उसके मिलने वाले नफ़ों का एहतिसाब होगा कि इस पर क्या मिलने वाला है। सहाबा ने जो अपना सब कुछ लगाया था उसकी सबसे बड़ी वजह यही थी कि वहाँ एहतिसाब अमल था। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फ़ज़ाइल बयान किए और जो बशारतें सुनाई उन्हीं बशारतों की बुनियाद पर वो चले, और कोई चीज़ गरज नहीं थी और कोई चीज़ नहीं चाहते थे। ये उनकी सिफत है सहाबा की। उनके सामने चीज़ें पेश हुई, मुल्क आया, माल आया, खूबसूरत औरतें पेश हुई, ओहदे और मनासिब उनको पेश किए गए। मुख्तलिफ अवकात में इन मुख्तलिफ सूरतों से वो गुजरे हैं। ऐसा नहीं था कि उनके पास कोई स्थाई नहीं है, एक ऑप्शन था। होता है कि आदमी की एक मजबूरी बन जाती है कोई काम, कि कुछ है ही नहीं, इस सिवाय हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने के और कोई ऑप्शन ही नहीं उनके पास था, या हुजूर अलैहिस्सलाम के पास सिर्फ इसके अलावा कोई उनके पास और रास्ता ही नहीं था। और मजबूरी बन गया उनके लिए कि यही करना है, दूसरा कुछ नहीं कर सकते आप। किसी मुल्क में आदमी गया है, वहाँ वो पाबंद है कि भाई आपको यही काम करना है, मजदूरी करनी आप और कुछ नहीं कर सकते, तो ये मजबूरी बन गई। तो सहाबा के यहाँ मजबूरी नहीं थी, उनकी पसंद थी अंदर। उन्होंने मुल्क को, माल को, मनासिब को, ओहदों को, कुर्सियों को, हुकूमतों को अल्लाह के दीन के लिए और दीन की मेहनत के लिए छोड़ा और इसको पसंद किया, सारी चीज़ों को छोड़कर। और जब ज़रूरत पेश आई तो बकदर ज़रूरत उन चीज़ों में इस्तेमाल हो गए। बकदर ज़रूरत दुनिया इस्तेमाल कर ली और दुनिया की इन चीज़ों में उनको इस्तेमाल होना पड़ा, तो बकदर ज़रूरत इस्तेमाल हो गए। लेकिन उनका हदफ, उनका मतलूब, उनका मकसूद जो था वो दीन था। वो किसी ओहदे पर भी बैठे तो दीन की हिफाजत के खातिर बैठे, अपनी दुनिया बनाने के लिए नहीं। वो दुनिया में गए, उन्होंने सफ़र किया दुनिया में, तो हुकूमत का रकबा बढ़ाने के लिए सफ़र नहीं किया है। उनका जो मकसद अंदर का था कि अपने हिस्से की ज़मीन बढ़ा लें और अपनी हुकूमत की तौसी करें, तो हुकूमत की तौसी के खातिर उनका सफ़र नहीं था। उनका सफ़र एलाए कलिमतुल्लाह के खातिर था, अल्लाह का कलमा दुनिया में बुलंद हो जाए। इसलिए उन्होंने जाकर लड़ाइयाँ नहीं की सब जगह हुकूमत हासिल करने के, दावत दी, इस्लाम पेश किया लोगों को, और उनको कहा कि अगर तुम मुसलमान हो जाते हो, इस्लाम कबूल कर लेते हो, तो हम तुमसे कोई तआरुज नहीं करेंगे, तुम अपनी हुकूमत, अपने हिस्से की जो हुकूमत है वो तुम्हें मुबारक है, हमारा तुमसे कोई तआरुज नहीं। क्योंकि उनका मकसद था ही नहीं, उनका मकसद दीन था कि दुनिया में अल्लाह का दीन जिंदा हो जाए। यही दिन में उनके मुज़ाकरे थे और यही रात की उनकी दुआएं थी कि अल्लाह का दीन दुनिया में जिंदा हो जाए, अल्लाह का कलमा बुलंद हो जाए। ये जो हमारी मेहनत है वो उन्हीं की नकल है। हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह का मलफूज सुना, वो फरमाते थे कि इस मेहनत से हमें उस मेहनत तक पहुंचना है जिस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा थे। इस मेहनत से हमें उस मेहनत तक पहुंचना है जिस पर वो लोग थे।
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा, इसीलिए उन्होंने हयातु सहाबा लिखी है मेहनत करने वालों के लिए कि हमारे अजाइम हमारे सामने, हमारे अहदाफ खाली 10 जमात 20 जमात 40 जमात 4 महीने की चिल्ले की बनाना हमारे अजाइम में वो इब्तिदा है। इस मेहनत से उस मेहनत तक पहुंचना है जिस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा थे। उनके अहदाफ क्या थे, उनके अजाइम क्या थे, उनके इरादे क्या थे, उनके जाती अजाइम क्या हैं, कि अल्लाह के नाम पर मर मिटे, वो जाती अजाइम है उनके। और उम्मत के खातिर अजाइम यही है कि उम्मत के एक एक फर्द को ईमान मिल जाए, एक एक फर्द को ईमान मिल जाए। और उम्मत को ईमान देने के खातिर, दीन देने के खातिर उन्होंने जो उसलूब और तरीका इख्तियार किया है वो मोहब्बत का तरीका इख्तियार किया, वो खिदमत का तरीका इख्तियार किया, मोहब्बत का, खिदमत का। मौलाना इलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने भी अपने काम की बुनियाद उसी पर रखी है, अच्छी मुआशरत पर, अच्छी मुआशरत पर बुनियाद रखी। सहाबा ने भी वही बुनियाद रखी थी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने मदीना मुनव्वरा जाकर एक मुआशरा बनाया, उसने मुआशरत पर बुनियाद डाली हुआ, जिसमें इसार है, हमदर्दी है, खैरख्वाही है और एहसान है, जिस पर जमा होना आसान है सबके लिए बगैर किसी तफरीक के, गुलाम हो या आज़ाद हो। हालांकि उस ज़माने में गुलाम और आज़ाद का एक जगह जमा होना बहुत मुश्किल था, एक दस्तरखान पर बैठ जा, जैसे हमारे माजी करीब तक तो बहुत ज़्यादा होता, थोड़ा कम हुआ कि कोई काला गोरा दो जमा हो जाए। इस वक्त भी बहुत सारी ऐसी असबियतें होती हैं इलाकों में, इसको हुजूर अलैहिस्सलाम ने आकर ख़त्म किया। सब अल्लाह के बंदे हैं, कूनू इबादल्लाह इख्वाना, सब अल्लाह के बंदे हैं। एक अच्छी बुनियाद रखी है जमा करने की, और सबको मस्जिद में जमा किया अल्लाह के नाम पर, अल्लाह के कलमे पर। वो लोग जमा हुए थे पहले से अपने ख़ानदानों के नाम पर और अपनी बिरादरी के नाम पर, उनके जो कबाइल थे कबाइल के सरदारों के नाम पर जमा होते थे, अल्लाह के नाम पर जमा किया और हमदर्दी और खैरख्वाही के साथ जमा किया, अगराज के साथ जमा नहीं किया, अगराज वाबस्ता नहीं। मालदारों को तरगीब दी गुलामों को आज़ाद करें, उसके फजाइल बयान किए। खाना जिनके पास है उनको तरगीब दी, भूखों को खिलावे, प्यासों को पिलावे, मोहताजों की हाजत पूरी करें और खिदमत करें। और खुद आप अलैहिस्सलाम ने उसका एक नमूना कायम किया कि आपने इन चीज़ों के खातिर अपना सब कुछ लगा दिया, खिलाने में पिलाने में। मक्के में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखराजात थे वो इसी पर थे सारे। अभी तो लंबे कोई सफ़र थे नहीं, गजवात की तैयारियाँ तो थी नहीं, आपका जो माल लगा है वो सारा इसी पर लगा, खिलाने में पिलाने में पहनाने में, बगैर किसी तफरीक के। कि वहाँ तो मुसलमान भी नहीं थे सब, अक्सरियत तो गलबा गैर मुस्लिमों का था। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ात से शुरुआत की और इंसानी हमदर्दी की असल मिसाल कायम की, हुकूक इंसानियत जो है उसकी असल मिसाल कायम की कि इंसानी हुकूक क्या है और हक समझाए। यही आपकी बुनियादी सिफतें थी इब्तिदा में, लोगों के साथ खैरख्वाही करना, गरीबों की मदद करना, यतीमों बेवाओं मिस्कीनों का बोझ उठाना, कर्ज़दारों का बोझ उठाकर उनके कर्ज़े अदा करना। इसीलिए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही आई और उसमें आप अलैहिस्सलाम पर जो कैफियत थी घबराहट की, आप घर पर तशरीफ़ लाए हज़रत अम्मी जान खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से,
जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने इस किस्से का जिक्र किया और अपनी घबराहट और खौफ का जिक्र किया, तो उस वक्त हज़रत खदीजा ने जो जुमले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाए वो यही थे कि आप खौफ ना करें, आप डरे नहीं, इसलिए कि आप सिला रहमी करने वाले, हालांकि आपकी इबादत उससे ज्यादा थी। नबूवत से पहले भी आप कई कई दिनों तक गारे हिरा में इबादत करते रहते, और वो पता था हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह कि आप बहुत इबादत करने वाले, आप अल्लाह वाले आदमी। अभी तो हमारे उर्फ में अल्लाह वाला आदमी जो नमाज रोज़ा खूब करता हो, तस्बीह जिक्र पढ़ता हो, लंबा कुर्ता, अल्लाह वाला आदमी, अल्लाह वाला आदमी। तो उस सिफत के साथ तज़किरा नहीं किया आप सिला रहमी करने वाले, इन्नक लतसिल रहीम व तहमिल अलकल व तकसिब अलमादूम व तुईनु अला नवाइबिल हक, इन सिफतों का इजहार किया कि आपके अंदर ये खूबियाँ है। तो आपने अपनी जात से सबसे पहले अपनी जानो माल को इस बुनियाद पर लगाया, इंसानी हमदर्दी के खातिर, इंसानी हमदर्दी के खातिर, और लोगों को खिलाया पिलाया, लोगों को सीने से लगाया, गुलामों को सीने से लगा लिया। कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था कि इतना बड़ा सरदार, वैसे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनू हाशिम से हैं, कुरैश से, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना बड़ा शरफ हासिल हुआ कि आप इमामुल अंबिया हैं और आप गुलामों को सीने से लगा रहे हैं। एक मरतबा का किस्सा है कि आप अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे और एक गुलाम चक्की पीस रहा था और वो कराह रहा था। उसके कराहने की आवाज़ से हुजूर अलैहिस्सलाम की नज़र पड़ी उनके। आपने मुड़कर देखा तो एक आदमी चक्की पीस रहा है करा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके करीब गए और उसको कहा, ओ मेरे भाई तुझे क्या तकलीफ़ है? इन जुमलों से क्या तकलीफ़ है तुम्हें? तो उसने कहा, मुझे सख्त बुखार हो रहा और मेरे जिम्मे ड्यूटी लगी हुई है, अगर इसमें कमी आएगी तो मेरा मालिक मुझे मारेगा, इसलिए काम करना पड़ता है, और सकत नहीं है इसलिए आवाज़ निकल रही है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा कि तुम एक तरफ हो जाओ, उसको एक तरफ बिठा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उसकी चक्की पीसी और उसका बोझ हल्का कर दिया। ये बुनियाद है। मदीना मनवरा जाकर हुजूर अलैहिस्सलाम ने इसी पर पूरा इसको कायम किया, लोगों के साथ खैरखाई और हमदर्दी, उस रास्ते से लोगों को करीब करके फिर खैरखाही के साथ दीन दिया, खैरखाही की सिफत के साथ। जैसे बाप अपनी औलाद का खैरखा होता है तो उनकी सारी बुराइयां उसकी आंखों से ओझल होती, और अपनी औलाद के बारे में, हालांकि तरबियत के बाब में उलमा ने लिखा कि बदजन रहे अपनी औलाद, ज्यादा अच्छा गुमान न रखे उनसे, चौकन्ना रहने के लिए अपनी औलाद से, कि उनके बारे में ज्यादा खुशफहमी में न रहे। लेकिन अमूमन होता यह है कि आदमी अपनी औलाद के बारे में बहुत ज़्यादा खुशफहमी में होता है। कोई आकर कहे कि अली साहब तुम्हारा बेटा भाई सर, अरे ना ना हो कोई दिन भी होता, हम साथ में तो थे, अभी तो गया मेरे पास, अरे को तो साथ में थे भी नहीं वो, लेकिन दिफा ही करता रहता है, हमेशा हमेशा दिफा करता, यहाँ तक कि उसका सारा कांड सामने खुल जाता है बच्चे का, फिर भी वो कहता है कि वो असल में वो दोस्तों के साथ वो होगा, बाकी मेरा बच्चा तो ऐसा नहीं। तो वाज़े हो जाने के बाद भी फिर भी वो अपना गुमान बरकरार रखता है। ऐसे उम्मत के साथ अच्छे से अच्छे गुमान से, सबसे अच्छा गुमान, मौलाना साहब रहमतुल्लाह अलैह का मलफूज़ बारह लोगों से सुनते हैं कि अगर उम्मत में अच्छा गुमान कायम हो जाए तो बहुत सारे मसाइल तो वैसे ही हल हो जाए। हमारे काम की जो बुनियाद है वो ये कि अपनी जानो माल उम्मत पर लगाना
और हर एक के साथ अच्छे गुमान के साथ खैरख्वाही करना। इन्नी लकुम नासिहुन अमीन, अमानतदार खैरख्वाह हर एक के साथ, अपना पराया, अपने ख़ानदान का है, दूसरे ख़ानदान का है, हमारे मुल्क का है, दूसरे किसी मुल्क का है। तारुफ और पहचान के लिए ये चीज़ें लगती है साथ, इलाका, मुल्क, ख़ानदान जो है वो तारुफ और पहचान के लिए है, दीवार खड़ी करने के लिए नहीं। ये जो चीज़ें लितारफ हो, ताकि आपस में, एक बाप के पांच बेटे होते हैं, पांचों का नाम अलग अलग रखता है, एक ही नाम रखेगा तो पहचानने में तकलीफ हो जाएगी। एक का नाम इब्राहिम रख दिया, एक का नाम इस्माइल रख दिया, एक का नाम मूसा रख दिया, एक का नाम ईसा रख दिया, एक का नाम याहिया रख दिया, तो ये पांचों एक ही बाप की औलाद। पहचान के लिए नाम अलग बनाए, दीवार बनाने के लिए नहीं है, या उनके दरमियान में फर्क करने के लिए नहीं, तफावत करने के लिए नहीं है, पहचान के वास्ते हैं। ऐसे इलाका, कौम, रंग, जबान, ये चीज़ें जो हैं वो पहचान और तारुफ के लिए, वरना उम्मत, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उम्मत बनाई और उसमें इंसानी हक की बुनियाद रखी, चाहे वो गरीब है, मालदार है, पढ़ा लिखा है, अनपढ़ है, कि बहैसियत इंसान होने के क्या हक, बड़ा हक है इंसान होने के नाते कि हर इंसान के साथ खैरख्वाही की जाए, उसकी इज्जत की, उसके जान माल की हिफाजत की जाए। जैसे जान माल पर डाका डालना जायज़ नहीं है, किसी की जान पर माल पर डाका डालना जायज़ नहीं, ऐसे इज्जत पर डाका डालने से मना कर दिया, इसलिए गीबत को हराम करार दिया। गीबत हराम है, जैसे माल चोरी करना हराम है, किसी का पैसा उठाना हराम, या किसी के वो मुक्का मारना या उस पर किसी और हथियार से हमला करना जायज़ नहीं है, ऐसे उसकी इज्जत पर हमला करना जायज़ नहीं, बल्कि उसकी इज्जत का दिफा करने का हुक्म दिया। जैसे जानमाल की हिफाजत है, ऐसे मुसलमान की इज्जत और आबरू की हिफाजत, इस पर हुजूर अलैहिस्सलाम ने बुनियाद रखी, अच्छी मुआशरत के रास्ते से, अच्छा गुमान और अच्छी मुआशरत, एक दूसरों के साथ खैरख्वाही, खिलाना पिलाना, पहनाना, बीमार हुआ तो इयादत करना, मुसीबत में आया तो तजियत करना, इसको हक करार दिया, और एक अच्छा माहौल बनाया तो जो आया वो उस माहौल में भूलता गया। तो बना भाई होटल में अच्छा गार्डन बना देंगे, जो आता है पसंद कर लेता है, बैठ जाता है, चाय पीता है, खाना खाता है, कारोबार करने के लिए लोग अच्छे हम अच्छा माहौल बनाते हैं। ममालिक वाले अपने मुल्क में अमन कायम करते ताकि बाहर के लोग आवे, कारोबार करें, फ़ायदा हो, कोई इस किस्म की कोई बात होती है फ़ौरन उस पर एक्शन लेते, कोई नहीं हमारा मुल्क बदनाम हो जाएगा, इस किस्म की चीज़ होगी बाहर के लोग रहेंगे नहीं, ताजिर लोग चले जाएंगे। ऐसे एक साजगार फिज़ा कायम करना, जब ये फिज़ा होगी तो जुड़ते जाएंगे लोग, पराये भी अपने हो जाएंगे। ये तबलीग में जो हुआ इसी तरह ही हुआ, ये जो जैसे इस मुल्क में सालम, इसी मुल्क में पीछे जाएगा 50 साल, तो क्या काम था, आपस में क्या रवाबित थे, क्या ताल्लुकात थे, हर एक अपनी दुनिया में बस, लेकिन कुछ अल्लाह के बंदों ने मिलजुल कर वो फिज़ा कायम की, लोगों को लिया, अल्लाह बुलाया, हाथों हाथ लिया, सलाम किए, मुसाफर किए, मानक किए, उनको खिलाया पिलाया, ठहराया, खिदमत की, जा रहे थे वापस तो उनको छोड़ने के लिए गए, एक एक आदमी को छोड़ने जाते थे, भैया भाई, भाई भाई वापस जा रहे हैं, इनकी वापसी है, इनका इस्तकबाल है, फला जगह से एक आदमी आ रहा है, उनका इस्तकबाल किया जा रहा, और ये भाई वापस जा रहे हैं तो इनको रुख्सत किया जा रहा, ये आए हुए साथी हैं तो इनको खाना खिलाया जा रहा, इनकी खिदमत की जा रही। हुजूर अलैहिस्सलाम वाला ये तर्ज है, तो उसमें सबका जमा होना आसान, और फिर इस तरह जमा होकर खाना पीना मिलना जुलना नहीं है, खाली लोगों को जमा किया, जोड़ा है, तो एक अजीम मकसद के तहत जोड़ा है, बहुत बड़े मकसद के तहत,
मकसद हिदायत कि मिलजुल कर हिदायत हासिल करने की मेहनत, इसलिए फिर आमाले हिदायत है, दावत है, तालीम है, जिक्र है, इबादत है, खिदमत है। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह इन कामों को आमाले हिदायत से ताबीर करते, दावत, तालीम, जिक्र, इबादत, खिदमत। अब इन आमाल का माहौल बनाकर हर आदमी को दाई बनाना है, हर आदमी को आबिद जाहिद बनाना है, हर आदमी को अल्लाह का नाम लेने वाला, अल्लाह को याद करने वाला, और हर आदमी जो है मखलूक खुदा का खिदमत के साथ ज़िंदगी गुजार रहा हो, इस तरह के एक आमली मश्क का नाम ही हमारा काम। इसलिए हमारे ज़िम्मे हैं हम अपने बुज़ुर्गों की इन बातों को दोहरावें ताकि मकसद याद रहे, मकसद याद रहे और उसी हदफ पर हमारी गाड़ी चलती रहे। हमारा ज़ाती हदफ भी याद रहे कि हमारी मंजिल क्या है और काम के ज़रिए से क्या मतलूब है, वो भी हमें याद रहे, और उसका तरीक़ा यही है। पुराने लोग जो है आपस में बैठते थे, मिलते जुलते थे, अपने अपने हदफ को दोहराते थे, मकसद का मुज़ाकरा करते थे और अपने बुज़ुर्गों की बातों को याद करते थे कि क्या उन्होंने कहा, मकसद क्या है, तरीक़ा क्या है, कैसे करना है, कैसे रहना है। और वही बात जो हज़रत मौलाना यूसुफ़ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, भाई हमारे पास आओगे तो हमारी कहोगे, हमारे पास आओगे तो, यानी जो बुज़ुर्गों की बात है कुरान सुन्नत की, उसकी रोशनी में जो चीज़ है वो। और अगर वो रब्त, वो कनेक्शन कमज़ोर हुआ बुज़ुर्गों के साथ का, तो फिर आदमी जो है वो धीरे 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 मांद पड़ जाता है, एहतसाब कम हो जाता है। इसलिए ज़रूरत है इसकी कि हम इफादे इस्तिफादे की राहें हमवार कर, फ़ायदा उठाना, फ़ायदा पहुँचाना, जो पुराने जहाँ मिले उनसे हम फ़ायदा उठाएं और जो हमारे पास है वो हम अपने नीचे वालों को दें, जो हमारे पास है हम दें। और वही चीज़ होगी खैरख्वाही के साथ देना हो, हिकमत के साथ, मोहब्बत के साथ, तो फिर इंशाल्लाह फिर काम भी महफूज रहेगा, काम का तरीक़ा, सही तरीक़ा महफूज रहेगा। और जब सही तरीक़ा महफूज होगा तो इंशाल्लाह काम के जो नफ़े हैं वो ज़ाहिर होंगे, हम खुद भी दिन ब दिन इस्तिफादा करेंगे, आगे बढ़ेंगे। अल्लाह का ताल्लुक, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की अज़मत, मोहब्बत, आपके तरीक़ों का इत्तिबा और इंसानियत की हमदर्दी और खैरख्वाही के जज्बात बढ़ते जाएंगे, जान माल लगाने का जज्बा बढ़कर दुनिया से बेरग़बती और आखिरत की फ़िक्र पैदा हो, फिर आगे जाकर सालाना चिल्ला चार महीने की बात नहीं होगी। वो तो इब्तिदा में एक आदमी समझा हुआ नहीं उसको, भाई एक मतलब चार महीने लगा दो, हर साल चार महीने लगाओ। अब तो धीरे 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 आदमी जितना दुनिया से दूर आखिरत से करीब होता जाएगा, उतने जज्बात जानो माल लगाने के राह खुदा में बढ़ते जाएंगे, यहाँ तक कि आखिर में सिर्फ एक जज्बा बाकी रह जाएगा। आखिर में सारे जज्बात जो है, आदमी जवान था, बीवी बच्चे सारे तकाजे थे, होते होते उसके साथ आदमी करता रहा करता रहा करता रहा करता रहा, आखिर में एक ही जज्बा बाकी रह जाए, वो जज्बा है अल्लाह की मुलाकात का। कौन सा जज्बा है? सिर्फ एक जज्बा है कि अल्लाह की मुलाकात, वही ईमान वाले का हदफ। मन कान यरजू लिका रब्बी फलयअमल अमलन सालिह, ये चाहता है अल्लाह से मुलाकात करे, बस अच्छे काम करता रहे अच्छे कामों में और अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करे, ये हदफ है, ये हमारे अहदाफ है। चिल्ला लगा के वापस आना है, चार महीने जाना है, फला मुल्क में जाना है, जोड़ में जाना है, मशहूर, ये हमारे वसाइल हैं, हदफ नहीं है। भी हदफ तो हमारा वही है कि आखिर में बस अल्लाह को पा लें और अल्लाह की मुलाकात का जज्बा गालिब आ जाए सारे जज्बों पर। इसके खातिर अपनी कुर्बानी बढ़ानी है और अपने आप को बुजुर्गों के बताए हुए तरीके पर चलाना है, तो इंशाल्लाह धीरे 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 वो हदफ, वो मंजिल इंशाल्लाह मिल जाएगी। करेंगे इंशाल्लाह। इसके लिए कौन कौन तैयार? अल्लाह हम सब के लिए आसान फरमाए। Allah'a emanet olun.